हेलो दोस्तों, आई एम सूरज एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, बचपन से ही मुझे एक गुडबॉय राइफल बहुत ही पसंद था, वो है टावर। और मुझे एक चाहिए भी था, लेकिन पैसा तो है नहीं था। तो मैंने सोचा क्यों ना एक टावर बना लिया जाए। तो दोस्तों, मैंने बना लिया। ये देखिए मेरा टावर। दोस्तों, मैं पहले आपको इसे दिखा देता हूँ अच्छी तरह से। देखो दोस्तों, तो दोस्तों ये जो है, ये इसका चार्ज होने वाला है। ये देखिए दोस्तों। तो आइए दोस्तों, इसको डिस्पैच करते हैं और देखते हैं क्या क्या चीज इसमें है। आइए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, मैं आपको पहले इसका ट्रिगरिंग सिस्टम दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने दो बैटरी का इस्तेमाल किया है, एक फिलामेंट को एक्टिव करने के लिए दोस्तों। तो दोस्तों, जब भी ये जो ट्रिगर है, हम इस ट्रिगर को एक्टिव करते हैं दोस्तों, तो ये जो फिलामेंट है ये जल जाती है दोस्तों। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, इस तरह से हम इस फिलामेंट को जलाते हैं। और दोस्तों, ये हमारा बुलेट है। ये दोस्तों हमारा बुलेट है, और हम इस बुलेट को यहाँ पे डालेंगे, और इस यहाँ पे एक्टिव करने के लिए हमारा ये ट्रिगर है दोस्तों। तो दोस्तों, आप इसके अंदर देखते हैं क्या क्या है। चलिए दोस्तों, कैमरा ऊपर देखिए। चलिए दोस्तों, हम इसको डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, ये जो है इसका फ्रेम है, और पूरा जो ट्रिगर सिस्टम है वो यहाँ पे अटैच किया हुआ है। और ये हमारा अंदर का पार्ट है दोस्तों। तो मैं आपको इस पार्ट के बारे में आपको बताता हूँ। दोस्तों, ये जो है इसका ब्लास्ट चेम्बर है दोस्तों। यहीं पे वो ब्लास्टिंग होता है, ठीक है। यहीं पे वो ब्लास्टिंग होता है दोस्तों। और ये जो है ये इसका पूरा बैरल है दोस्तों, ठीक है। ये 7mm का बैरल है। और दोस्तों, ये जो है ये हमारा लॉकिंग और चार्जिंग सिस्टम दोनों ही है। इस तरह से वो काम करता है दोस्तों। यहाँ पे हम ये जो है हैंडल है, इसको हम इससे हम चार्ज करते हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। ये देखो दोस्तों, ये इस तरह से कुछ काम करता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस तरह का चीज आप घर में करने का कोशिश ना कीजिए, क्योंकि ये जो ब्लास्ट चेम्बर होता है दोस्तों, इसका भी एक कैलकुलेशन होता है। अगर कैलकुलेशन गलत किया तो ये फट जाएगा दोस्तों। और अगर बैलेंस जाम हो गया फिर भी ये फट सकता है। और इसका लॉकिंग सिस्टम का भी एक कैलकुलेशन होता है दोस्तों। अगर आप ज्यादा पावर दे दोगे तो ये भी फट जाएगा। तो इसीलिए आप घर में ट्राई मत कीजिए। मेरा तो खुद में ही बारूद है, मैं तो करता रहता है वैसा, पर आप ऐसा मत कीजिए। और दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि ये राइफल पावरफुल है, बट हार्मफुल बिल्कुल भी नहीं है। चलिए, इसको फिर से जोड़ देते हैं सब कुछ, और फायरिंग करने के लिए तैयार हो जाते हैं। चलिए दोस्तों, इससे पहले जोड़ देते हैं। तो ये इसका मेन पार्ट जुड़ गया दोस्तों। आप इसको कर देंगे। चलिए दोस्तों, ऐसा हो गया। जुड़ गया था। और दोस्तों, यहाँ पे एक मैंने एक नाइट विजन भी टॉर्च भी रखा है दोस्तों। ये टॉर्च एक सिंपल सा टॉर्च है दोस्तों, आप इसको यहाँ पे अटैच कर सकते हो। और ये नाइट ऑपरेशन के लिए है दोस्तों। अगर आप रात में ऑपरेशन कर रहे हो तो ये गन आपको, लाइट आपको बहुत ही हेल्प करेगा। तो चलिए दोस्तों, अभी फायरिंग करते हैं, और अभी देखते हैं बुलेट कैसे बनते हैं, फिर हम फायरिंग करेंगे। चलिए दोस्तों, देखते हैं कैसे बुलेट बनता है।
तो दोस्तों मैं आपको कह दूं कि ये घर में करने का कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक है। ये गन खतरनाक नहीं है, लेकिन करते समय फट सकता है। और सेफ्टी हमेशा अपने कान का ख्याल रखिएगा दोस्तों, सेफ्टी फास्ट होता है हमेशा। तो चलिए दोस्तों अब गोली को लोड करते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैं से उठा रहा और हमारे पास 6 राउंड है अभी। एक राउंड हम ले लेते हैं यहाँ से और इसको रख देते हैं और गन को लोड करते हैं दोस्तों। यही तो दोस्तों, यही हमारा कैप है और यही असली बुलेट है। ये चार्ज होते हैं दोस्तों। ले ली। हो गया दोस्तों। तो चलिए दोस्तों अभी फायरिंग करते हैं। भाई भी काउंटर आ गया। रेडी? रेडी? तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा तो इसको शेयर भी कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। दोस्तों एक्चुअली हमारे देश में तो आपको पता ही होगा कि ये मोबाइल्स का बहुत रूल्स बहुत स्ट्रिक्ट है। तो मैंने कोशिश किया था कि इसको थोड़ी ऑटोमेटिक बनाया जाए, लेकिन दोस्तों हमारे देश का नियम है और यूट्यूब का भी कुछ रूल्स होता है, इसीलिए मैंने सिर्फ ऐसा ही बनाया। और अच्छा है, कुछ पावरफुल है पर हार्मफुल तो है नहीं दोस्तों, यूट्यूब के लिए ठीक ही है। तो थैंक यू दोस्तों, और आप मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन देनी हो वो भी कमेंट कीजिए, बुरा लगा तो वो भी कमेंट कीजिए, और अच्छा लगा तो फिर भी कमेंट कीजिए, लेकिन कीजिए। और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि बाद में मैं आपको और भी एक अच्छे गन के बारे में बताने वाला हूँ जो है मेरी। तो दोस्तों ये है मेरी स्नाइपर राइफल दोस्तों। ये एक बोल्ट एक्शन राइफल है और इसके साथ ये भी आती है। मैं ये पूरी तरह से मेरी मूवमेंट है दोस्तों, और ये तो हार्मफुल है ही नहीं ऑफकोर्स। तो मैं आपको इसके बारे में भी बताऊंगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों। जय हिंद, भारत माता की जय।